एक बार संता कोल्ड ड्रिंक की दुकान गया और दुकानदार से बोले, एक पेप्सी की बोतल खोलो भाई। दुकानदार ने खोल दी। फिर कहा, एक 7 अप की बोतल खोलना। दुकानदार ने खोल दी। फिर कहा, एक स्प्राइट की बोतल भी खोलना। दुकानदार ने खोल दी। फिर कहा, एक लिम्का भी खोल दो। दुकानदार ने वह भी खोल दी। फिर कहा, एक माउंटेन ड्यू भी खोल दो यार। दुकानदार को गुस्सा आया और बोला, तू कौन सी पिएगा मेरे बाप संता, यार पीनी तो